يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وقال يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم صدق الله العظيم. قابل قدر علماء کرام, اساتذہ کرام اور مدرسہ اصلاح البنات میں پڑھنے والی بچیوں کے آپ معزز والدین, جو آج خالص اس ادارے میں پڑھنے والی بچیوں کے والدین اور بچیوں کے تعلق سے ہی آپسی غور و فکر اور ایک نظام کو سمجھنے کی ایک مجلس ہے, اللہ کرے اس چھوٹی سی ہماری اس دینی محفل اور مجلس میں ہم اتنے غور سے علماء کرام کے بیانات کو, ان کی تعلیم کو, ان کے نظام کو سن رہے ہیں. اللہ کرے ہم اسے سمجھنے بھی کوشش کریں, اور جو بچیاں ہماری یہاں زیر تعلیم ہیں, پڑھ رہی ہیں, اللہ کرے یہ بچیاں ہماری اس پوری ریاست کے لیے, ملک اور عالم کے لیے, اللہ کرے کہ ایسی داعیہ اور ایسی دین کی محافظہ اور ایسا درد دل ان کے تیار ہو جو اس ریاست اور ملک اور پوری انسانی برادری کے آج کے بگڑے حالات کو پورا کر پائے. بزرگوں اور بھائیوں, سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. آپ خوش قسمت والدین ہیں جن کو اللہ ہزاروں لاکھوں آبادیوں سے چن کر آپ کو اللہ توفیق دے رہا ہے اپنی بچیوں کی تعلیم اور تربیت ایسے دور میں, ایسے حالات میں کہ جہاں دنیا سر چڑھ چکی ہے, اتنا نشہ سوار ہو چکا ہے دنیا کا, دولت کا, مال کا, حرص و حوث کا, طمع اور لالچ کا, کہ جہاں نظریں بدل چکی ہیں, بھائی بھائی کا دشمن بن چکا ہے, مال, دولت, زمین, اقتدار, عہدے, اس نے سارے رشتے ختم کر دیے ہیں. بھائی بھائی کا نہیں, بہن بہن کی نہیں, رشتے داری ختم ہے, پڑوسیوں کے حقوق ختم ہیں, یعنی کہ زمین و آسمان کے پورے نظام کو ہم نے درم برم کر کے رکھ دیا ہے. کہیں سکھ نہیں ہے, کہیں چین نہیں ہے, کہیں اچھی خبر سنائی نہیں دے رہی ہے. چاروں طرف سے ایسی خبریں ہیں کہ جو انسان سن کے اور سوچتا ہی رہ جاتا ہے کہ آخر کیا ہو رہا ہے. اور پھر جہاں ڈیولپمنٹ اور تعمیر و ترقی کے نام سے ہماری آنکھیں, ہمارے دل و دماغ اتنے دھوکے میں جا چکے ہیں کہ ہمیں بجلی آئی, سڑک آئی اور دوسری سہولتیں پہنچی, یا بڑی بڑی بسیں سکولوں کی دوڑنا شروع ہوئی, سکولوں کی بڑی بڑی بلڈنگیں دکھی, بچوں کو مہنگے یونیفارم, بکس اور کتابوں میں ہم نے دیکھا, ہم نے عہدوں پہ دیکھا اپنی بچیوں کو جاتے ہوئے, ہم نے کیس کے پی ایس کو دیکھ لیا, آئی ایس آئی پی ایس کو دیکھ لیا, ہم نے مال و دولت کو دیکھ لیا, بڑے بڑے کاروباروں کو دیکھ لیا اور کاروباریوں کو دیکھ لیا, اور وہاں سے ہماری سوچ, فکر, صلاحیت سب کچھ بدلتی چلی گئی, اور ہم بھی اسی گنگا میں بہنے کی ہم نے بھی کوششیں کی کہ یہی سب کچھ ہے جو کچھ ہوتا وہ ہم دیکھ رہے ہیں. پڑوسیوں کی شادیاں, پڑوسیوں کی باراتیں, رشتہ داریوں میں اور فارمیلٹیز اور فنکشن, اور اس قدر خستہ حالت ہماری کہ ہم اپنے وجود کو ہی بھول گئے, ہم اپنے اصل کو بھول گئے کہ ہماری اصل کیا تھی, ہمیں اللہ نے دنیا میں کس لیے بھیجا تھا, ہم کس لیے آئے تھے,
हम उस एक अल्लाह की तख्लीक हैं कि जिसने पूरी कायनात बनाई है, पूरी दुनिया इंसानियत उसके दस्त कुदरत की एक निशानी है। इस पूरी दुनिया का मालिक और खालिक और रज़ाक वही एक अल्लाह है। इस पूरी दुनिया का भगवान ईश्वर वही एक अल्लाह है और कोई नहीं दुनिया में। उसे लॉर्ड कहिए, गॉड कहिए, वही एक अल्लाह है और कोई नहीं। तो भाइयों, इस दौर में अल्लाह ताला जिनके दिलो दिमाग में ये चीज डालता है कि अब मैं चाहता हूं मेरी बच्ची अगर है तो वो हाफिजा बन जाए, वो दीन की आलिमा बन जाए, दीन का शऊर उसे हासिल हो, और उसके लिए आपने ऐसे इदारे का इंतखाब किया है कि जिसका नाम इस्लाहुल बनात के नाम से, कि बच्चियों की इस्लाह, बच्चियों की सुलाह, बच्चियों की तालीम और तरबियत कैसे हो। अगर हम देखें अपने अपने इलाकों में, आप बांडीपुरा को देखें, अपने जिले को अक्सर वालदेन जब तालीम की ताल्लुक से सोचते हैं तो ये कोशिश करते हैं कि सबसे अच्छा बांडीपुरा में कौन सा स्कूल हो सकता है, उस स्कूल में जाते हैं, वहां का निजाम समझते हैं, सारी चीजें समझने के बाद उसके बाद हम वहां बच्चे का एडमिशन करते हैं और जो स्कूल कहता है उसी को मानते हैं। वो जब कहेगा आओ आते हैं, जब कहेगा नहीं आना है कोई नहीं आता है। जब वो बच्चों को बुलाएंगे यूनिफॉर्म में उस दिन यूनिफॉर्म में, जिस दिन बुलाएंगे विदाउट यूनिफॉर्म उस दिन विदाउट यूनिफॉर्म, आज एक्सकर्शन, आज वहां, आज पेरेंट्स डे, आज डांस डे, आज वो डे, डे डे होते हैं, हर डे के लिए हम तैयार हैं। और जब हम अपने बच्चों का, अपने लखते जिगर का, इस बेटी का, जिस बेटी को हम चाहते हैं कि ये बेटी हमारे लिए जखीरा आखिरत बने, ये बेटी नस्ल दर नस्ल बाहया बने, बापर्दा बने, बागैरत बाशर्म रहे, और फिर इस बेटी के जरिए, आज की जो बेटी है याद रखिएगा, सोसाइटी में, माशरे में कोई बुराई नहीं है कि आज की हर बेटी सोसाइटी में, माशरे में कल की मां है। तो आज की बेटी को अगर हम इस्लाहुल बनात में दाखिला करना चाह रहे हैं तो हम क्यों नहीं उनके निजाम को समझने के लिए तैयार हैं कि जिस इदारे की चारदीवारी में हम इस बच्ची को छोड़ेंगे उसका निजाम क्या है। अब स्कूलों का, कॉलेजों का, यूनिवर्सिटियों का, बर्न हॉल और बिस्को का, और ऐसे ऐसे बड़े बड़े स्कूलों का अगर हम इंतखाब इस उनवान पे कर रहे हैं, इस बेस पे कर रहे हैं कि वहां निजाम बहुत अच्छा, तालीम बहुत अच्छी, फीस की कोई परवाह नहीं, और मदरसों में आएंगे तो सबसे पहले इस्लाहुल बनात में एक कदम बाहर होता है, एक गेट के अंदर होता है, हम सबसे पहले गरीब हो जाते हैं। मदरसों में आकर हम गरीब हो जाते हैं। यही दूसरी बेटी जब दूसरे स्कूलों में पढ़ रही है वहां पूरी फीस दे रहे हैं, जो कुछ वहां की डिमांड है उसे पूरा कर रहे हैं, लेकिन ये बच्ची मदरसे में पढ़ेगी, इसको पहले दिन गुर्बत का हाल डलवा देंगे, तू गरीब मदरसे में छोड़ दी है, लावारिस है और एक आश्रम है, जब चाहे तब आएंगे, जब चाहे मिलेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मसला नहीं है। रोजे अव्वल से ही इदारों की अजमत हमारे दिलों में नहीं है, स्कूलों की अजमत है। जाएंगे, पूछ के जाएंगे और इजाजत लेके पहुंचेंगे और नहा धो के जाएंगे और परफ्यूम और मेकअप करके जाएंगे, सूट बूट पहन के जाएंगे, नहा धो के तैयार होके जाएंगे, लेकिन मदरसों में आएंगे तो जैसा कैसा होके उठ के आएंगे। बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, यहाँ डीसी ऑफिस भी है, एसएसपी ऑफिस भी है, यहाँ एजुकेशन डिपार्टमेंट भी है, सोशल वेलफेयर भी है, पीटीडी है, पीएचई है, न जाने कितने डिपार्टमेंट्स हैं। तो आए दिन भर यहाँ अदालत भी है, मुंसिफ भी बैठता है और सेशन जज भी बैठता है, डिस्ट्रिक्ट जज भी बैठ रहे हैं,
आए मुकदमे लड़ने, जमीनों के रिश्तेदारों के झगड़े, आए किसी और काम से किसी और उसमें, और आए हैं तो चलो उसी बहाने आप बच्ची को भी मिल गए, और आप अब रहे हैं शाम को मरने के बाद बच्ची को मिलने आ रहे हैं और कह रहे हैं निकाल दो बाहर, बच्ची से मुलाकात करा दो। हमारे पास एक इलाके का एक आदमी आया, शाम को आ गया, आया किसी काम से, हाईकोर्ट जम्मू में था, चार केले लिए और आ गया शाम को ईशा के टाइम, और 350-400 बच्चियां थी, और उस वक्त वो कहता है, ये 5-7 साल पहले की बात है, कहता है कि मेरे फला इलाके की एक बच्चियां है, उसका नाम पता नहीं है, आप सारी बच्चियां बाहर निकालो मैं पहचानूंगा कौन सी बच्ची है मेरे इलाके की। तो उसका इस्तेमाल जूतों के अलावा कोई इलाज है उसका? जूतों का ही इलाज होना चाहिए ना उसका। ऐसे लोग फिर कहते हैं कि वहां बद अखलाकी से पेश आते हैं, वहां पर कैद खाना है, वहां न जाने क्या क्या है। ये मिजाज हमारा कहां से बना? हमने अजमत और हमारे दिलों में जो अहमियत बैठी वो यूनिवर्सिटियों कॉलेजों की बैठी, उस एजुकेशन सिस्टम की बैठी जिसमें अल्लाह का कोई तसव्वुर ही नहीं, जिसमें अल्लाह की कोई निस्बत ही हासिल नहीं हो पा रही है। उस एजुकेशन सिस्टम, उस निजाम तालीम, उस निजाम तालीम की अहमियत हमारे दिलों में बैठी है, इसलिए उसकी अहमियत है, उसकी अजमत है, उसके सिस्टम को, उसके निजाम को हम दिल से तस्लीम करते हैं, मानते हैं। हमारे पास एक बच्ची पढ़ रही है, उसका बाप 1 रुपया भी नहीं देता है, और पूछता है ये बाहर वाली जमीन किसके लिए है, 8 बना रखी है। हमने कहा यहां इंग्लिश मीडियम में खोलेंगे और दीनियात भी साथ में रखेंगे, उसके लिए अभी खरीद रहे हैं, अभी खरीदा नहीं है इसको। कहता है जल्दी करो, जितना जल्दी हो सकता है स्कूल को बनाओ, वहां दूसरी 2 बेटियां छोड़ूंगा, जो फीस होगी दे दूंगा। उसकी इन्हें के अहमक कितना कि उसकी बेवकूफी खुद झलकती उसकी जुबान से कि मदरसे के अंदर जो बच्ची पढ़ रही है उसके 1 रुपया देने को तैयार नहीं है, लेकिन स्कूल में वहीं पर सब कुछ देने को तैयार है। ये इतना फर्क क्यों है? इतनी डिवीजन क्यों है? दिलों में जब अहमियत और अजमत नहीं होती है भाइयों, तो फिर यही होता है, जब दिलों से दीन की अजमत निकल जाती है फिर दीन को हम समझते ही नहीं है। और फिर दूसरी चीज, हमने बिल्डिंगों को, ऊंची चीजों को, बड़ी चीजों को, सब कुछ समझ रखा है, चढ़कर सूरज को सलाम करते हैं, मदरसों में चूंकि ना बेचारों के पास इमारतें हैं, ना बिल्डिंगे हैं, ना पानी पीने को, ना खाने के लिए कुछ, ना नीचे बिछाने के लिए कुछ है। यही हाल मस्जिदों का भी है। मस्जिद को असल सजदा जहां किया जाता है उसे मस्जिद कहते हैं। ये छत और ये दीवारें, ये सब कुछ, पर्दे वर्दे पैंट, ये सब तो हमारी सहूलत के लिए है, सर्दी और गर्मी से बचने के लिए। मस्जिद को उसे कहते हैं जहां सजदा किया जाए। बस ये साफ होना चाहिए, पार्क होना चाहिए, वो है असल। ऐसे ही भाइयों, मदरसा जहां दर्स दिया जाए, पढ़ा पढ़ाया जाए, वो टाट पे बैठ के हो जाता है। कोई जरूरत नहीं है कि एक बड़ी बिल्डिंग बनाकर मीनार चढ़ा दिए जाएं और फिर आप कहें कि हां ये है मदरसा, इसको मदरसा नहीं कहते। तो अब आपने ऐसे इदारे का इंतखाब किया, आप खुशकिस्मत हैं कि इस इदारे के इंतखाब पर आप आए, कि आप सुने इनके दर्द को, इनके रोने को, और पूरी उम्मीद है कि इस महीने से कोई नहीं होगा, प्रॉपर बॉडी पूरा से कोई नहीं होगा, क्योंकि चिराग तले अंधेरा है, चिराग तले हमेशा अंधेरा रहता है। दारुल देवबंद 100+ साल हो चुके कायम किए हुए, देवबंद शहर का शायद एक भी कोई आलिम आज तक उस अपने शहर का फारिग नहीं होगा। ऐसे जितने दारुलों पूरे मुल्क में बड़े बड़े इदारे पुराने हैं, उस शहर का एक भी कोई फारिग नहीं मिलेगा। लखनऊ में दारुल नदवा और उलमा है, लखनऊ शहर में है, लखनऊ शहर की राजधानी है, एक भी शहर का कोई वहां का फाजिल और फारिग नहीं है। कोई होगा भी तो वो दूसरे जिले से आके वहां बसा होगा, उस शहर का कोई फारिग नहीं। ये हकीकत है, चिराग तले अंधेरा, नहीं समझ में आता जला के देख लीजिए, उसके चारों तरफ कितना अंधेरा रहेगा। ये अल्लाह का इंतखाब है, अल्लाह ने न जाने कहां कहां से आपको उठाया, आपके दिल में बात अल्लाह ने डाली,
और फिर आपने इन बच्चियों को यहाँ एक अल्लाह के भरोसे, हमें याद है हमने 1997 से बच्चियों का इदारा शुरू किया था, लोग उस वक्त दूर दूर से आते थे और जाते जाते ये कह के जाते थे पहले अल्लाह के और फिर आपके हवाले, पहले अल्लाह के फिर आपके हवाले। उस वक्त कुछ नहीं था हमारे पास, एक दो कमरे और कुछ नहीं था। तो भाइयों, आपकी बच्चियां जिन तंगियों और परेशानियों में कुर्बानियां देंगी वो उतनी ही फूले फलेंगी, याद रखिएगा। जो जितनी तंगियों में पड़ता है, जो जितनी तंगी सख्तियां बर्दाश्त करता है, ये तारीख है इस्लाम की, तारीख है इस्लाम की, जो जितनी तंगियों में रहता है वो उतना फूलता फलता है, उतना तरक्की करता है, अल्लाह उससे उतना ही ज्यादा फिर काम भी लेते हैं। अल्लाह कुरान की, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात उनके दिलो दिमाग में उससे कहीं ज्यादा पैवस्त करता है, और फिर उस दीन के दर्द के लिए वो बच्ची फिर कभी बैठ नहीं सकती। हमारे पास एक रामबन डिस्ट्रिक्ट की बच्ची अनपढ़ आई थी, बड़ी उम्र की थी, रोती थी जब उसको ना उर्दू लिखना आता था, अपना नाम भी लिखना नहीं आता था, और हमारी हजार डेढ़ हजार फारिगात बच्चियों में पूरी रियासत की, लद्दाख, गुरेज, करना, उड़ी, हिमाचल, पंजाब की इन तमाम बच्चियों में इस लगभग 27-28 साल में 1997 से आज तक हजारों फारिग होके गई, उस अनपढ़ बच्ची का मुकाबला आज भी कोई नहीं कर पा रहा है। आज उधमपुर डिस्ट्रिक्ट की सबसे बड़ी जो मस्जिद है ईदगाह की जामा मस्जिद, उस मस्जिद के साथ उनका इदारा है, शहरों के जामा मस्जिद के इमाम है, पूरे जिले को ऐसे करके रखा है, अकेली बेटी और अनपढ़, बाप भी कभी पहुंचाने नहीं आता था, लेने भी नहीं आता था, लेकिन वो फूल सर चढ़ा जो चमन से निकल गया, इज्जत उसे मिली जो वतन से निकल गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के वालों ने उस वक्त तक तस्लीम नहीं किया था, इतना ज्यादा मानने को तैयार नहीं थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई, आप जब मदीना पहुंचे हैं तो इस्तकबाल मदीना एक तारीख रखता है। आज भी मदीने वालों ने जो नुसरत की है इन मुहाजरीन की, मक्के से आने वालों की जो मदद की है, तारीख आज भी उसको दोहरा रही है। तो भाइयों, ये आपकी बेटियां जो पहली दफे घर से निकली हैं, अक्सर मां बाप कहते हैं असल में पहली दफे घर से बाहर निकली है, हर बच्ची पहली बार निकली होती है, हर बार पहली दफे आई होती है बच्ची की, और आप तो फिर भी बाप हो, बहुत काबिले तारीफ वो माएं हैं जो माएं इन बच्चियों को तैयार करके भेजती है। उन माओं को रात सोते वक्त ही अपनी बच्ची याद आती है, दिन भर वो थकती है काम करके, वो गाय भैंसों के साथ, बकरियों के साथ गोबर उठा रहे हैं, घास काट रहे हैं, मक्की काट रहे हैं, दिन भर के काम कर रहे हैं या घर के काम करके थक के सारे सो जाते हैं, लेकिन वो माँ इस थकावट के बाद भी सिर्फ अपनी बच्ची को याद करती है कि मेरी बच्ची ना जाने किस हाल में हो। उस मां को कितना अजर मिलेगा जिस मां की बेटी दूर दूर मदरसों में पढ़ रही है। तो ये बच्चियां भी खुशकिस्मत, इनके वालदेन भी खुशकिस्मत। आप आइए, कदम रखिए, इससे पहले कि आप अपनी बच्ची के लिए पूछिए, इनको ये पूछिए कि ये इदारा चलता कैसे, यहां तो एक घर नहीं चल रहा है, एक घर नहीं चल रहा है। हम ऐसे घरों में रहते हैं, जानते हैं, 4-4 लाख, 5-5 लाख इनकम है मियां बीवी की, दो बच्चे हैं, लेकिन 20 तारीख के बाद उनके मुंह लटके हुए होते हैं, खर्चे पूरे नहीं हो रहे। तो इस मदरसे का क्या होगा? मुलाजिम तबके को पूछिए आप क्या हाल है, कितना दुखी है मुलाजिम, इसमें सुकून नहीं है। जिनको फर्स्ट अगर नहीं, 31st अगर नहीं, तो फर्स्ट 2-4-10 तारीख को मिल ही जाएगा। इन मदरसों को ना फर्स्ट है ना 31st है,
इनको कुछ नहीं है, ना आज का पता है ना कल का पता है। एक अल्लाह के तवक्कुल पर चल रहे हैं, अल्लाह के भरोसे चल रहे हैं। ये इनकी दुआएं मदारिस के तलबा की, तालिबात की, बच्चे बच्चियों की, इन असातिज़ा की मेहनतें हैं। वरना आप ये मत सोचिए कि इस मुश्किल दौर में आप अगर 500 रुपया दिन का कमाते हैं तो ये उलमा इतने बेकार नहीं है। ये हुफाज, ये मुफ्तियान कराम इंशाल्लाह जरूर 400-500 ये भी कमा सकते हैं अपने हुनर से, अपनी अपनी मेहनत से ये भी कमा सकते हैं। लेकिन इनके सीने में जो इल्म है, जो कुरान इनके सीने में है, ये इनको और कुछ नहीं करने देता है। ये कहते हैं हम तंगियों में रहेंगे, सख्तियों में रहेंगे, लेकिन इसी में रहेंगे, जो कुछ हमने सीखा है उसी को सिखाएंगे, इसी को तबलीग कहा गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया कि मेरे मुतालिक एक बात भी जानते हो तो दूसरों तक इसे पहुंचाओ। ये है भाइयों इल्म दीन की तबलीग। आप सबसे पहले इनको पूछिए आपके इदारे चलते कैसे, इतनी बच्चियों का खर्चा कैसे चलता है। हम अपनी बच्ची से पहले दूसरी बच्चियों का पूछे जो यहां बैठी है, कैसे आप चलाते हैं। हमारा तो एक घर नहीं चलता है। जो भी जिसकी हैसियत है, 2 लाख की हैसियत है वो भी रो रहा है, और 10,000 की हैसियत है महीने की वो भी रो रहा है, घर नहीं चल रहा है। महंगाई तो सबके लिए बराबर है, सर्दी गर्मी सबके लिए बराबर है, मुश्किल सबके लिए बराबर है। इदारे के अंदर की जो परेशानियां हैं, ये असाध्या, ये उलमा, ये जिम्मेदारान सबको सुना भी नहीं सकते। ये वही सुनाने की कोशिश करते हैं जहां जमीन हमवार होती है, जहां कोई सुनने वाला होता है, जिसके दिल में कोई दर्द है दीन का, इंसानियत का, उम्मत का, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का, आखिरत का जहां यकीन है, जिसको अल्लाह ने दे रखा हो और उसके खर्च करने के जज्बात उसके अंदर हो, उसी के सामने ये अपना दर्द भी रख सकते हैं कि हमारे हालात क्या है, किन मसाइल और मुश्किलात से हम गुजर रहे हैं। अब आपने दाखिला कर लिया, कम से कम इनका एक फॉर्म पढ़ लीजिए। जिम्मेदारियां और सब कुछ तो है जो इनके खाते में पड़ी है, लेकिन आप पर क्या जिम्मेदारी है। आप पर ये पैसे की इतनी डिमांड नहीं करेंगे जितना ये कहेंगे खुदा के वास्ते इदारे के निजाम को समझिए। आप उसमें मामलत लीजिए इदारे के निजाम को बरकरार रखने के लिए, जो जब जिस वक्त उठ के चले जाए चल पड़े। कभी भी उठ के आ जाते हैं, हमारे यहां शादी है हफ्ते बाद और आज ही बच्ची छोड़ दो। अगर ये हमारा हाल होगा जो मदरसों से ताल्लुक रखते हैं, जो वालदेन अपनी बच्चियों को इदारों में पढ़ा रहे हैं, वही अगर दुनिया के रस्म रिवाज से बाज नहीं आए, दुनिया के रस्म रिवाज, माशरे के रस्म रिवाज को उन्होंने नहीं तोड़ा तो फिर कौन तोड़ेगा। यहां तो हम कमा इसलिए रहे हैं, मेहनत इसलिए कर रहे हैं, कारोबार इसलिए कर रहे हैं, महंगाई हमने खुद कर करती इसलिए कि हमने बड़ा मकान बनाना है, बड़ी शादी करनी है, बड़ी दावत देनी है और लंबी बारात बुलानी है और न जाने फिर क्या क्या करना है। उसके लिए फॉर्मेलिटीज, उसके लिए डेकोरेशन, उसके लिए टेंट लगेंगे। वादी में तो अब एसी लग रहे हैं टेंटों में, एसी में टेंट लग रहा है, टेंट में एसी लग रहा है, और इतनी फॉर्मेलिटी की पूछनी मत। जहां 100% प्योर नेचुरल वाटर रहेगा, 100% नेचुरल वाटर रहेगा, वहां पर बड़ी ब्रह्मणा का गंदा पानी, नापाक कोल्ड ड्रिंक्स और न जाने कैसी कैसी वो चीजें, पैक 6-6 महीने साल साल का पैक जूस और पानी आज टोकरियों में उसको पेश किया जा रहा है बरातों में। और इसको कहावत बड़ी मशहूर कश्मीरी में, द छोंद करस का, असल में है इतना तो करेंगे, वो जाया होना है। उनको दिया जा रहा है जिनके पेट भरे हुए हैं, उनको पिलाया जा रहा है जिनको जरूरत ही नहीं है, जो चाहते ही नहीं, उनका इस्तेमाल शादियों में हो रहा है, जिनको फुर्सत ही नहीं है इन शादियों में, उसको कभी नहीं बुलाया जा रहा है जिसके एक वक्त के पेट का गुजर बसर हो जाए, जिस गरीब के, जिस बेवा के, जिस यतीम के, जिस परेशान हाल के एक वक्त का गुजर बसर हो जाए,
उसको शादियों में कोई नहीं बुलाता, उसको कोई दावत नहीं देता, उसको फोन भी नहीं करते। तो खुदा के वास्ते इदारे के निजाम को समझने की जरूरत है। सबसे पहले इनको कहिए एडमिशन, आप अगर दूसरे स्कूलों में 10,000, 20,000, 50,000, 1,00,000, 2,00,000 एडमिशन दे रहे, यहां डोनेशन के नाम से दीजिए ना, चंदे के नाम से दीजिए, इनको अल्लाह के लिए दे दीजिए, इनको जकात की नीयत से दे दीजिए, सदके की नीयत से दे दीजिए, पूरे घर की तरफ से दे दीजिए कि हम सब की तरफ से इस मदरसे में कुरान पढ़ने पढ़ाने वाली बच्चियों के लिए, इन उस्तादों के लिए, इनकी जरूरियात के लिए, यहां पानी के लिए, इनके पास बर्तन भी पूरे नहीं है, प्लेटें गिलास नहीं पूरे होते, दस्तरखान ही नहीं होते। लेकिन ये तो वो करेगा जिसका पैसा कहीं सही तरह से आया होगा, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो माल जिस रास्ते से आता है उसी रास्ते पे खर्च होता है। अगर हमारी लाइनें क्लियर है आमदन की, सोर्स ऑफ इनकम हमारा बड़ा साफ सुथरा है, उसमें नाहक कमाई नहीं है, सूद नहीं है, ज्यादती का नहीं कमा रहे हैं, झूठ फ्रॉड उसमें नहीं है, धोखाधड़ी करके नहीं कमा रहे हैं, फिर वो पैसा सही जगहों पर लगेगा, वरना गलत जगहों पे लगेगा, जाया हो जाएगा वो पैसा, और अल्लाह की नाराजगी और गुस्से और गजब का जरिया बनेगा वो पैसा। तो अब इनसे हालात पूछकर कि मेरी बच्ची को क्या पढ़ाएंगे आप, उसका टेस्ट होगा, उसकी सलाहियत क्या है। आज मैट्रिक करके आ रहे हैं इलाकों की बच्ची, अपना नाम इंग्लिश में नहीं लिख सकते, हमने इंग्लिश के चक्कर में उर्दू छोड़ दी, इंग्लिश को इतना उड़ना शुरू कर दिया, इंग्लिश के चक्कर में इतना उड़ान भर ली हमने कि हम अपने उर्दू को बोल गए जो हमारी सरकारी जुबान थी उसको भी उड़ा दिया, और आहिस्ता आहिस्ता एक साजिश के तहत उसको उर्दू को गायब कर दिया गया, जिस उर्दू के जरिए हमने कुरान का तर्जमा, उसकी तफसीर, उसकी तशरीह, उसके शान नज़ूल को समझना था, जिस उर्दू के जरिए से हमने पूरे अहादीस के जखीरे को समझना था, जिस उर्दू के जरिए से हमने फिक के अपने मसले मसाइल को समझना था, जो अक्सर किताबें उर्दू में है, कुरान का तर्जमा हो, अहादीस की तशरीहात हो, या फिर फिक के मसाइल हो, वो सारे उर्दू में थे, हमने उसको उस उर्दू को ही छोड़ दिया। अब उर्दू एमए भी कर रहे हैं उर्दू के, लेकिन दो लफ्ज उर्दू बोलने के सही नहीं है, एक पेज उर्दू का लिख नहीं सकता। अब हमारे जो मदारिस से उलमा टीचर्स जा रहे हैं गवर्नमेंट स्कूलों में, लेक्चरर जा रहे हैं हायर स्टडीज में, या कॉलेजेस में प्रोफेसर जा रहे हैं, वो उर्दू भी पढ़ा रहे हैं, वो इंग्लिश भी पढ़ा रहे हैं, और वो अरबी भी पढ़ा रहे हैं, वो निखार भी रहे हैं, बोल भी रहे, वो सब कुछ कर रहे हैं। हमारे कुछ साथी हैं, बल्कि शागिर्द हैं, जो प्रोफेसर हैं इस वक्त, और उनको यूनिवर्सिटी बुला रही है, बस जम्मू यूनिवर्सिटी बुला रही है कॉलेजों से, सुबह जम्मू के कॉलेजों से, कि आप भी आओ, आप ही कुछ करो, वरना जो यहाँ के एमए इंग्लिश उर्दू है वो कुछ नहीं कर पा रहे, और वो उन उलमा के जरिए से काम ले रहे, जिनको जिन मदरसों को हम कुछ नहीं समझते। अभी जो मुफ्ती साहब यहां बयान कर रहे थे, यकीन जाने हमने पहली बार उनको देखा, लेकिन हमने उनकी बात सुन के ये समझा था कि ये एक आलिम के साथ साथ एक अच्छे टीचर हो सकते हैं। तो बाद में मुफ्ती साहब ने तारुफ कराया कि हमारे उस्ताद भी हैं, रहे हैं, और इत्तेफाक से गवर्नमेंट टीचर हैं। ऐसे उस्तादों की आज सोसाइटी को जरूरत है, इनके दिल में जो दर्द था वो जुबान के जरिए से बाहर आ रहा था, और यही आज के बच्चों को फायदा पहुंचा सकते हैं। अपने बच्चों को, हमारे बच्चों को ये बताएंगे आपका हाल क्या है, आपका फ्यूचर क्या है, मुस्तकबिल क्या है, कल क्या होगा। वालदैन के वादों को एहतराम, छोटा और बड़ा, दुनिया, आखिरत, मौत, कब्र, मैदान महशर, जन्नत और जहन्नम, इसके तसव्वुरात आज के एजुकेशन सिस्टम में कहां है, कहां है। हमारे प्राइमरी स्कूलों का हाल क्या है, मिडिल स्कूलों की क्या हालत है, हाई स्कूलों का क्या लेना है, कोट पैंट टाई पहना देना, नचाना बच्चे बच्चियों को, क्या यही सब कुछ है, इससे कुछ नहीं होगा।
इससे बच्चे तबाह हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। तो इन बच्चों को, अपनी बच्चियों को इन असातिज़ा से पूछिए आप क्या पढ़ाना चाहेंगे, उनकी सलाहियत के मुताबिक उनका एडमिशन होगा। दीजिए इनको दिल खोल कर एडमिशन, साल में जमा करके रखिए, दीजिए इनको एडमिशन जो स्कूलों में दी जाती है। और इस्तेदाद अल्लाह ने दे रखी है तो इनको दे दीजिए, महीने के 5 दिन इनको दे दीजिए, 3 दिन दे दीजिए इन बच्चों को। क्यों फ्री रखे हुए हैं, क्यों इनको ज़कात हम खिलाएंगे? हमारी बच्ची है, हमारी बेटी है, अगर ये घर पे खाती वो भी तो वहां उसको खाना था, उतना दे दीजिए जो घर पे खाती थी, वही मुंतकिल कर दीजिए इनको, जो घर में खाती है उतना वहां दे दीजिए मदरसे में, ताकि मदरसे से बोझ न पड़े। मदरसा हमारी गुर्बत भी खत्म करे, मदरसा हमारी जहालत भी खत्म करे। एट ए टाइम दो काम मदरसा नहीं कर सकता, एक ही काम करने दीजिए मदरसे को, जो इस वक्त जहालत है माशरे में उसको खत्म करने की ड्यूटी, उसकी जिम्मेदारी इस मदरसे को दे दीजिए, और जो गुर्बत है उसके खात्मे का हम खुद इंतजाम करें, तंगी है जो परेशानी है उसका हम इंतजाम करें। इनको कहें कि आप हमारी बच्चियों को तरबियत दे दीजिए, तालीम दे दीजिए, इनको अच्छी बेटी, नेक बच्ची, बेटी साले बच्ची बना दीजिए, और इस्लाहुल बनात में, इस मरकज इस्लाम में इनकी ऐसी इस्लाह कीजिए कि हमारी बच्ची तहज्जुद गुजार बन जाए, हमारी बच्ची रातों की तन्हाई में उठ के अल्लाह के सामने जार पार करे, अल्लाह के सामने रोने धोने वाली बने। ये जिक्र अज़कार, ये तस्बीहात, ये दुरूद पाक, ये तिलावत करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर करोड़ा करोड़ दुरूद रोज भेजे, और ये घर का माहौल अच्छा बनाए, घर का एक कमरा ऐसा बना दे जहां सिर्फ नमाज, तिलावत, इबादत होती है। आज पुराना अगर नहीं, नया मकान हम कोई भी बना रहे हैं शहर गांव में, तो वहां पूरी कोशिश करते हैं गेस्ट रूम रखते हैं, रखते ही रखते हैं। एक गरीब से गरीब या मकान बनाता है, सादा से सादा मकान भी बनाता है, तो मेहमान खाना, गेस्ट रूम, और उसका दरवाजा भी अलग से रखता है, गेस्ट इधर से आएंगे, अटैच बाथरूम, इधर से वापस निकल जाएंगे। हर घर में मेहमान के लिए मेहमान खाना बन रहा है, लेकिन हमारे किसी घर में नमाज खाना नहीं है, जहां खालिस नमाज पूरा घर पड़े, जहां माँ बाप बेटा बहू बच्ची बेटा सारे बैठ के सुबह उठकर तहज्जुद भी पढ़े, वहां जाय नमाज भी शुरू हो 24 घंटे, तिलावत करें, इबादत करें, जिक्र करें, अजाने हो तो मस्जिद में बाप बेटों को लेकर पहुंचे, और माँ अजान होते ही बेटी को शरे हुदूद में घर की चारदीवारी के अंदर वापर्दा होकर बेहतरीन सीखी हुई नमाज अच्छे रुकू सजदे के साथ करें। कहां है वो ऐसी बेटी, कहां चली गई वो ऐसी बेटी? इस वादी की तारीख को ललदेत से जुड़ी हुई है, ललदेत की तारीख पढ़ी आप, उनके वाकया पढ़ी आप, क्या थी? और फिर यहां जो औलिया किराम आए थे वो क्या लेकर आए थे? हमारे सुबह जम्मू में शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह आए, कैसे कैसे पहाड़ों से दरिया के प्रवास किए जाए, और किश्तवाड़ में आखिरी आराम का, और यहां तो माशाल्लाह 21 साल में 750 सादात आए, 750 सादात अमीर कबीर शेर हमदानी क्या लेकर आए थे? जो आज हम कर रहे हैं वही करवाने आए थे, ऐसी जिंदगी गुजारने के लिए वो आए थे, ऐसी जिंदगी की दावत देकर वो गए थे, ऐसी शादियां, ऐसी बरातें, ऐसी दावतें, ऐसी बच्चे, ऐसे लिबास आज के, इस माइनस टेम्परेचर में भी हमारी बेटी के सरों पर दुपट्टे, इनके दिमाग पागल हो रहे हैं, खुदा के वास्ते बचाइए, यहां लाखों टूरिस्ट आता है पूरे मुल्क और दुनिया का, और वो कहता है जाकर कि ये कैसे मुसलमान है, इनके यहां तो हया है ही नहीं, पर्दा है ही नहीं, दिन ब दिन बेशर्म बेगैरत बन गए, ये कैसे तालीम है? जो तालीम हया का जनाजा निकाल रही है, जहां गैरत नहीं, बेगैरत नहीं पीता, इसको तरक्की कहेंगे? इसको हालात दुरुस्त कहना कहेंगे? हालात ठीक होंगे कि बच्चे नंगी बार घूम रही है, एक्सकर्शनों में जाए हमारी लड़कियां और बसों में नाचे ढोल बजाए? ऐसी बेटियों की जरूरत इस वादी को नहीं है,
इस रियासत को नहीं, इस मुल्क को नहीं, इस मुल्क को रियासत और वादी को ऐसी बेटियों की जरूरत है जो उन सादात की बेटियों की यादगार बने, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात का एक नमूना बने, जो सहाबा के घरों की उन सहाबियात जैसी जिंदगी गुजारने वाली और ये किराम के घरों की जिंदगी गुजारने वाली, ताबेन और तबे ताबेन के घरों का जो माहौल था उस माहौल और मिजाज के मुताबिक वो इशार और कुर्बानी है, वो हमदर्दी है, वो नरमी, वो सादगी, वो निलायत, उखवा का खौफ और तकवा और डर, उस तरह के माहौल, उस तरह की जिंदगी गुजारने वाली है। तो भाइयों, जब माँ, जब आज की बेटी उसको सही मानों में उसके दिल में जब अल्लाह का कलाम, अल्लाह का कुरान हिफ्ज की शक्ल में, नाजरे की शक्ल में मखसूस सूरतें याद हो जाए, उसका नूर जब उसके दिल में बैठ जाता है और साथ में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत और सुन्नत का इल्म उसे हो जाता है, जब वो हलाल हराम जायज नाजायज हक नाहक नफा नुकसान रात और दिन सुबह और शाम और जमीन और आसमान का ये निजाम, मौत कब्र और आखिरत जन्नत और जहन्नम के वो अजाब और सवाब, जब इस बेटी और बच्ची के दिल और दिमाग में ये मदरसा जब बिठाता है तो उस बच्ची की आंखें खुल जाती हैं, जो हकीकी आंख है वो खुलती है, फिर उस आंख से वो देखती है कि मैं कहां हूं, कैसी जिंदगी गुजार रही हूं, फिर वो बच्ची कोशिश करती है कि मैं अपनी नस्ल में भी ऐसी ही बेटियां, ऐसे ही बेटे तैयार करूंगी जो मेरी इस माहौल और माशरे की गंदगी को खत्म करेगी। तो आपकी बच्ची आई, सबसे पहले इनको इदारे को तावन कीजिए इस नीयत से कि मैं शायद रहूं ना रहूं, यही यहां दिया हुआ पैसा काम आ जाए, ना जाने मेरे इस दिए में तावन से कहां कहां की बच्चियां कुरान पढ़ के जाएंगी, शायद मेरी अगर कुछ नहीं कर पाएगी ना जाने इसमें कोई ना कोई बच्ची तो जरूर उठेगी जो इस वादी में अल्लाह के कुरान को आम करेगी, महले बस्ती में जाएगी, मकतब चलाएगी, सुबह शाम से ही कुरान पढ़ाएगी, बच्चे बच्चियों को तरबियत करेगी और एक अच्छा माहौल और निजाम बनाएगी और उसकी तरबियत नस्ल दर नस्ल पहुंचेगी आगे और दीन ऐसे ही जिंदा रहेगा, दीन ऐसे ही बाकी रहेगा। तो अपनी बच्ची के साथ दूसरों की बच्चियों की भी कोशिश और फिक्र करें और फिर इदारे के निजाम को जो ये कह रहे हैं कि उसको समझे, महीने की एक मुलाकात, बाप आए आपका फोन रजिस्टर्ड हो यहां, उसी फोन पर या तो फोन मां और बाप करें, बाकी कोई ना करे तो अच्छा है। अब बेटी ससुराल में है, कोई कहीं है, कोई कहीं है, वो चारों तरफ से एक बेटी को दस दस फोन आ रहे हैं, ये कैसी हमदर्दी है। अब इदारा क्या एक बेटी को दस फोन करवाते रहेगा, दूसरी बच्ची तो है, उनके भी मां बाप है, उनके भी रिश्तेदार है, फिर सबको कराना है, 150-200 बच्चियों के सारे रिश्तेदारों को, फिर कब्रिस्तान से निकल के भी नानी दादी आ जाएगी, वो भी कहेगी मुझे भी एक कॉल करा दो, वीडियो कॉल करवा दो, फिर तो इदारे का यही काम रह गया, इनको अपना भी बेचारों को छुट्टी भी नहीं मिलती है, इनको मौका ही नहीं मिलता है, और उसे छुट्टी ना मिली जिसे सबक याद होगा, इनने ऐसा सबक पढ़ लिया है कि अपने माँ बाप को भी भूल चुके हैं, अपने बीवी बच्चों को भी भूल चुके हैं, रिश्तेदारी बिरादरी में कहीं नहीं पहुंच पाते हैं, मुश्किल से कहीं जनाजों में जा सकते हो, और आज ऐसे भी मिजाज बहुत ज्यादा है, जनाजों में सब पहुंच जाते हैं, बेवजू पहुंच जाते हैं, कुछ पता नहीं जनाजे में क्या पढ़ा जाता है, क्यों जाना है जनाजे में, जनाजा फर्ज है, किफाया है, तीन आदमी भी पढ़ेंगे जनाजा हो जाता है, लेकिन नमाज फर्ज है, पांच वक्त मस्जिद में कोई आने को तैयार नहीं, जनाजे में सब पहुंच जाएंगे, ऐरा गहरा जो जाऊंगा आया चल पड़ेगा, बगैर वजू के भी खड़े हो जाएंगे, हाथ बांधेंगे, जो दाएं बाएं वाला कर रहा है वही करेगा, बात खत्म, कुछ पता नहीं। तो इन उलमा की कुर्बानियों के नतीजे में भाइयों, इस वक्त आप यकीन जाने जहां 15-20 साल पहले, आप अभी भी जाइए वादी की अक्सर मस्जिदों में सूरह फातिहा तक दुरुस्त नहीं है इमाम साहब का, अभी भी सनर शहर में भी अतराफ में जाएंगे थोड़ा सा बंद गलियों वाली महलों वाली मस्जिदों में ऐसा इमाम है कि अल्लाह रहम करे, वो
सुपर फास्ट जैसे ट्रेन चलती है वैसे चलाता है, 20 मिनट में वहां पर त्रावी भी हो जाती है। और लड़कों ने जवानों ने नाम रखा है एक्सप्रेस मस्जिद, 20 मिनट में त्रावी और ईशा नमाज भी खत्म। और सूरह फातिहा भी एक दिन हमने खुद फर्ज नमाज पढ़ने की वहां कोशिश की, आकर देखें, और मैन खानियार में, मैन टाउन में, और 20 मिनट में त्रावी हो रही है, ईशा भी हो रही है, और सूरह फातिहा भी इमाम का दुरुस्त नहीं है। ये हाल जब होगा कुरान के साथ मजाक होगा तो फिर स्कूल आबाद नहीं होंगे। स्कूल आबाद हैं, मदरसे और कुरान पढ़ने पढ़ाने वालों की कोई अहमियत और अजमत नहीं है। तो खुदा रहा जो ये कह रहे हैं एक मुलाकात महीने में एक ही कीजिए, जो डेट इनने बताई है उसी डेट पे आइए, जो टाइम इनने बताया उसी टाइम पे आइए, क्योंकि शाम से इन्होंने अपने इदारे का निजाम बनाया हुआ है। ये कब सो रहे कब जाग रहे हमें तो पता नहीं है, बार बार हमारी तो बेलगाम जिंदगी है जानवरों की तरह, जब चाहे सब सो जाए जब उठाए, इनके यहां तो निजाम बना हुआ है, एक टाइम टेबल। हालांकि ये टाइम टेबल सिर्फ मस्जिदों की हद तक, जो यहां बोर्ड लगे होते हैं मस्जिदों में, ये यहां लगाने के नहीं थे, वो जो चमक रहा लाइटों वाला, ये घरों के लिए थे कि घरों में ये निजाम बनना चाहिए, ये टाइम टेबल घरों का बनना चाहिए था, हमारे घर में टाइम टेबल, उसके मुताबिक हम जिंदगी गुजारे। लेकिन हमारी जिंदगी बेलगाम है, घरों में, इलाकों और बस्तियों में। अब मदरसों में जो निजाम बना है उससे तो बरकरार रहने दीजिए। अब आप आ जाते हैं और शाम को आगे मुलाकात दिन में रखी है, सुबह 9 से लेकर 4 बजे तक, उसके बाद असर की बच्चियों की मजलिस है, असर की नमाज है, इनको तस्बीहात पढ़नी है, दुआ करनी है, जिक्र करना है, इनकी तरबियत वैसे हो रही है। अब आप आ रहे हैं मगरिब बाजी, निकालो मुलाकात के लिए। अब बताइए क्या सलूक करेंगे आपके साथ, कैसे निकालेंगे एक बच्ची को इतनी बच्ची उम्र से, कौन पहरा देगा उसका, कौन जिम्मेदारी है? फिर चाय भी चाहिए, खाना भी चाहिए, रिश्तेदारों के यहां जाके देखिए, बगैर इतला के, बगैर इजाजत के, बगैर पूछे मांगे जाएगा कोई रिश्तेदारों के आज इस दौर में खासकर? और शरीयत को समझने की जरूरत है, शरीयत भी यही कहती है, दीन भी यही कहता है, कहीं जाना है तो पहले इतला करके जाइए। शादियों में तो बहुत माशाल्लाह मजिम यार को 10 फोन जाते हैं, वही 10-10 मिनट में फोन हो रहा है, और मजिम यार खड़ा है वहां पर इंतजार में, 5 ही आदमी आएंगे, ज्यादा नहीं, 5 का इंतजार में। एक निकाह में पिछले 15 दिन पहले काजीपुर में हमने देखा कि उनने कहा था 9 आदमी, वहां 10 आ गए, वो बिल्कुल इतनी पेचिस जैसे लग गई, परेशान हो गए, एक आदमी के लिए डिब्बा कम पड़ गया, लाएंगे कहां से, ईशा हो रही है अब लाएंगे कहां से, सारे परेशान हो, एक आदमी की वजह। अगर इसको सादगी से फोन पे रिश्ता कर लिया होता, दो आदमी गए होते सादगी से, देख के आते, बात कर लेते, इतनी टेंशन जरूर थी। हुजूर ने फरमाया बाबरकत निकाह वो है जो बहुत सादगी से, शराफत से, कम खर्चे से। क्या तमाशे हैं, ये रखा जा रहा है, फिर तो रखा जा रहा है, फिर बैग, फिर उसके अंदर डब्बे, फिर बक्स, फिर सजा बजा, क्या ये सब दीन फॉर्मेलिटीज का नाम नहीं है भाई? जिनके पास है वो आप बिल्कुल खर्च नहीं कर रहे शादियों पर, बर्बादियों पर पैसा। हम इस मुल्क में उन लोगों को जानते हैं कि जो चाहते 10 करोड़ एक दिन में शादी पर खर्च कर सकते हैं, लेकिन उनके यहां शादी पे 1 रुपए का खर्चा नहीं होता है। जामा मस्जिद में निकाह एक जुमा पहले ऐलान हो जाता है, फलां की बेटी की शादी अगले जुमा को है, जमजम और खजूर मदीने की आती है और उस सब को तकसीम हो जाती है, निकाह हो जाता है, खुद में निकाह की वजाहत हो जाती है, और शाम को उस घर का बेटा जो है छोटा बेटा जाता है अपनी बहन को घर पहुंचा के आ जाता है। कोई बरात नहीं, कोई टेंशन नहीं, कुछ चूंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बेटी वाले पर 1 रुपए शादी खर्चे का सबूत नहीं मिलता है कि किसी बेटी वाले को, अरे जालिम गरीब के बाप बच्ची के बाप तू तो क्यों अपने ऊपर जुल्म कर रहा है, तू क्यों इतने बराती बुला रहा है? और अब अंधापन तो ये हो गया है हमारा कि हम बारात को मंगाएंगे उधर से 10-20 लोगों की और इधर से लड़की की बारात जाएगी 40 आदमियों की, यानी कि अंधापन ऐसा है, इतना अंधापन है कि समझ नहीं आ रही कि लड़के को तूने बुला लिया 20-50 आदमी, इधर से जा रहे हो 200 आदमी, लड़की को कह रहे नहीं सिर्फ चाय पीने जाना है, इतने फाके हैं, तो इतना फाका लगा तो जाओ भीख मांगो जाकर, ये लड़के के घर जाना सिर्फ कहवा पीने जाना है बस, क्यों जहर पी ले उससे अच्छा था, जहर पी के मर जाता उससे अच्छा था, इस बच्ची को पूरी जिंदगी ताना बने के रखेगा
और आज की बच्ची कितनी दुखी है माशरे में, आज की बच्ची पर कितना जुल्म। सऊदी अरब के मशहूर अदीब है, राइटर है, स्कॉलर है, बहुत बड़े, वो कहते हैं कि मैं घर से दूर था, सफर पर था, रात का प्रोग्राम हुआ, खाना खा लिया, मैंने अहलिया को फोन करा आप खाना खा के सो जाओ, हम लेट पहुंचे। अब हमारे यहाँ कुछ सिस्टम नहीं है, वहां ताले पे ताले चढ़ा रहे हैं, वहां कार्ड सिस्टम है, गेट खुलेगा, मकान खुलेगा, कमरा खुल जाता है एक छोटे से कार्ड से, कार्ड उनको साथ था, उन्होंने कहा तुम सो जाओ। वो पहुंचे, उन्होंने मकान खोला, कमरा खोला, देखा उनकी अहलिया सोई है, लाइट ऑन की, कुर्सी करीब लेके अपने बेड के पास अपनी औरत का चेहरा देखना शुरू किया और लिखा है मैंने कि अल्लाह कितनी बेबस है ये बच्ची, किस मां ने इसको पेट में 9 महीने पाला, फिर उसके बाद जवान किया इसको, फिर उसके बाद 18-20 साल के बाद इसकी शादी करके दे दी दूसरे घर में, जहां उसको कोई जानता भी नहीं, बेबस पड़ी है, उसका कोई नहीं है उस घर में। उस पर उन्होंने पूरा एक मजमून लिखा हुआ है इस बच्ची की बेबसी पर, और इस बच्ची को कितना सता रही है आज के माशरे की सास, आज की सास कितनी जालिम बन रही है, कितना दुखी कर रही है इस बच्ची को, और अपनी बेटी को वो कुछ नहीं कहने को तैयार है, चाहे वो जितना नुकसान कर ले, लेकिन बहू जब आती है तो उस पर कितना जुल्म करती है। ये सब घरों में यही हाल है, सब घरों में यही हाल है, और बड़ी मुसीबत जॉइंट फैमिली सिस्टम जो खिलाफ शरीयत है, जिसकी शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं है, जॉइंट फैमिली सिस्टम आज इस बहू पर जुल्म कर रहा है। हजारों बच्चे हमने रोते देखे, तंग आ चुकी बेचारी, करे खुदकुशी कर लेंगे, छोड़ देंगे घर, मजदूरी करेंगे, अकेली रहेंगे, लेकिन ऐसे माशरे में नहीं रहने को तैयार। बच्चे की तरबियत ही कुछ नहीं, बच्चे को पता ही कुछ नहीं, जो आज का बच्चा 7-8 बजे उठेगा उसको क्या पता है माशरा कहां है, उसको क्या पता है सुबह की बरकतें क्या है, सुबह की खैर क्या है, रिस्क सुबह तकसीम होता है, उसको क्या पता है सुबह कैसे अल्लाह रिस्क देता है, उसको कुछ पता नहीं। वो रात को फेसबुक है, पूरी पूरी रात फेसबुक पर है, पूरी पूरी रात मोबाइलों पर है, मां बाप भी उसको कुछ नहीं कह रहा है, मस्जिदें भी उसको उसके लिए इंतजाम नहीं कर रही है, मस्जिदों में भी कोई जोरदार मकातब नहीं है। हमने भी मस्जिद मेंबरों से आपको कभी मुसलमान बनाने की कोशिश नहीं की, हमने आपको एलएडीस बना दिया, जमात इस्लामी बना दिया, बरेली बना दिया, तबलीगी बना दिया, देवबंदी बना दिया, सुन्नी वहाबी बना दिया, न जाने क्या क्या बना दिया, हमने बिरादरी दिखा दिया आपको, खानदान दिखा दिया, जुबाने इलाके बता दिए, बता दिया हम सबसे बड़े सुपीरियर है, हमारी बिरादरी सबसे अच्छी है, हम मालदार है, ये सब कुछ सिखा तो दिया औलाद को, लेकिन ईमान नहीं बताया, कुरान नहीं बताया, नबी की तालीम नहीं बताई, नबी के दीन की मसावात नहीं बताई, अदल नहीं बताया, इंसाफ नहीं बताया, गैरत नहीं बताई, शर्म और पर्दा और हया नहीं बताई औलादों को, जिसके नतीजे में आज कुछ पता ही नहीं चल रहा है, बेटी कहां, मां कहां, बाप कहां, भाई कहां जा रहा है कुछ पता नहीं, पड़ोसी पड़ोसी का नहीं, गलियां तंग हो रही, रास्ते बंद हो रहे हैं, और पैसे की इतनी ज्यादा हिंस और तमा और लालच है, पैसा हाथ में आने वाली चीज नहीं है भाइयों, जितना इसके पीछे दौड़ेंगे उतना ही उधर ले जाएगा, दूर रखता रहेगा, यहां तक कि मौत आ जाएगी, और मौत कब आएगी कोई पता नहीं, कहां आएगी कोई पता नहीं, किसे आएगी कोई पता नहीं। कुरान ने कहा है अयनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशरिकीन, कुरान कहता है मजबूत और बंद किलों में भी रहोगे मौत वहां भी आके रहेगी, मौत किसी को छोड़ेगी। अब इस इदारे के निजाम को समझने की जरूरत है, इनसे पूछिए फोन 1 महीने में बस, जिस बच्ची की कम से कम मुलाकातें कम से कम फोन होते हैं वही बच्ची सबसे ज्यादा पढ़ती है। याद रखिए हमारे पास गुरेज की बच्ची है, करना और उड़ी की, और पंजाब और हिमाचल और लद्दाख की, जिनके बहुत कम मेहमान आते थे मुलाकात वाले, यकीन जानिए वही बच्ची सबसे ज्यादा पढ़ने वाली खुश रहते थे, और जिनको इंतजार है कि रात भी आएंगे, सुबह भी आएंगे, दोपहर को भी आएंगे, कभी भी आ सकते हैं, तो वो बच्ची फिर इंतजार में ही रहती है, वो बच्ची डिमांड ही करती रहती है, उसके जहन में है कि आज अगर आएगा बाप
वो अलग लाएगा, माँ अलग लाएगी, बहन अलग लाएगी, और कोई गांव का उठ जाएगा वो भी लाएगा, कोई रिश्तेदार आएगा, वो अलग अलग सब कुछ लाएंगे, वो उसी में रहती है। पढ़ाई और तालीम की तरफ उसकी तवज्जो नहीं रहती, वो सिर्फ सामान और पैसे के इंतजार में रहती है, वो पेट की पुजारी बन जाती है वहां रहकर में, और जिसका कोई नहीं आता उसको तसल्ली है मेरा कोई आएगा ही नहीं, वो बच्ची यकसुई के साथ पढ़ती है। तो लिहाजा हर दर्जे औलाद की बड़ी हुई मोहब्बत की हलाकत, जिसको कुरान ने कहा या ये लदीना आमनु ला तुलहिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम, कि देखो मुसलमानों तुम्हारा माल तुम्हारी औलाद तुम्हें कहीं हलाकत में ना डाले। वमन यफअल ज़ालिक, जो औलाद और माल की वजह से गाफिल है, अपने आप को तबाह बर्बाद कर रहा है, उलाइका हुमुल खासिरून, ऐसे लोग खसारे और घाटे में होंगे यहां भी और वहां भी। इसलिए इदारे के निजाम को समझने की, इनके ताउन करने की जरूरतें हैं, इदारे की जरूरियात पूछिए इनको, अपनी जमीनों में से दे दीजिए इनको, जिसके बाद 10 कनाल उसको कोई 1 कनाल वक्त पड़ता है आपके मदरसे के नाम, 2 जगह जमीन है 1 जमीन दे देता हूं मदरसे के नाम, वक्त कर दीजिए, वो बेचे रखे कुछ भी करें, वो फसल वहां से बेच के ना इदारे को ताउन पहुंचेगा, उशर दीजिए बड़ा अच्छा, घरों में सच्चे खराब होते हैं वो इनको लाके दे दीजिए, जकात दीजिए, असल पैसा इनको दीजिए, क्यों जकात देंगे, असल पैसा इनको दीजिए, अल्लाह का दिया हुआ है ना, अल्लाह ने इसलिए दिया है कि तुम खर्च करो, हम अल्लाह के राह में जितना खर्च करेंगे उतना अल्लाह रास्ते खोलेगा। और ये जहन बच्चियों के भी यहां बनाए जाते हैं, लेकिन जब वालदेन ताउन नहीं करते हैं तो बच्चे भी फिर वालदेन की तरह उनका झुकाव होता है, इदारे के जाब्ते कानून को फिर वो भी नहीं देखती है, उनका भी ज्यादा झुकाव वालदेन की तरफ जाता है, रिश्तेदारों की शादी उसकी शादी, क्या जरूरत है बच्चियों को शादी में ले जाना, मत ये कल्चर इनको दिखाइए आज की शादियों का, बचाइए इनको शादियों से, इनको निकाह पर लाइए, अपने माशरे में निकाह लाइए, जुमा के मौकों पर निकाह पढ़वाइए मस्जिदों में, इन बच्चियों को पढ़ने वाले कालिये फारिग हो जाएंगी, अपने मदरसों के जिम्मेदारों से पूछिए मुझे निकाह आ रहा है बच्ची का, कैसे निकाह करना चाहिए, रिश्ता कैसे करना चाहिए, रिश्ते का इंतखाब क्या होना चाहिए, अपने आप को इनके हवाले कीजिए, आप हमारे गाइड, आप हमारे रहबर, आप रहनुमाई कीजिए मेरी बच्ची की और मेरी भी, मेरे घर की भी, और ये आईमा की मस्जिदों से मेंबरों से जिम्मेदारियां भी थी, लेकिन हमने आईमा को समझा नहीं, आईमा और उलमा की कदर हमारे नजदीक नहीं है, बस जनाजे नमाज और अजान तक उतनी इमाम की कदर है, बाकी कोई इमाम और आलिम को पूछने के लिए तैयार नहीं है। तो इन उस्तादों से जिम्मेदारों से पूछिए बच्ची आ रही है उसकी शादी, शादी किस तरह होनी चाहिए, जितनी सादगी के साथ शादी करेंगे इंशाल्लाह इस बच्ची की जिंदगी भी बड़ी खुलूस भरी होगी और अल्लाह पूरी जिंदगी से दीन का काम लेगा। इस नीयत से बच्चियों को पढ़ाइए कि अल्लाह का कुरान इनके सीनों में महफूज होगा और कयामत की सुबह तक जब तक इनकी नस्लें जिंदा होंगी ये कुरान घर घर पहुंचता रहेगा, इंशाल्लाह अल्लाह के अल्लाह का दीन घर घर पहुंचता रहेगा। उस नीयत से बच्चियों को पढ़ाइए, तशकील कीजिए दाएं बाएं लोगों की, वो भी अपनी बच्चियों को पढ़ाए, नहीं पढ़ा सकते कोई जरूरी नहीं हर एक मदरसे में आए, लेकिन महलों में मकातिब का निजाम को बनाए, सुबह और शाम इनको कुरानी ईमानी डोज मिले, दिन भर ये जाए किसी भी स्कूल में दिन भर का स्कूल का निजाम इनको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, अगर सुबह और शाम इनको ईमानी कुरानी डोज लगे हो, कुरानी ईमानी तरबियत सुबह और शाम मस्जिदों के मकातिब से इनको अगर मिली होगी, दिन भर का स्कूल का निजाम ये बिस्को बरनाल में भी जाएंगे क्रिश्चियन के स्कूलों में भी जाएंगे इनको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, अगर सुबह और शाम मस्जिदों से मुस्लिम आबादियों से इनकी सही दीनी तरबियत रहबरी रहनुमाई बेटे और बेटी की हुई होगी और घर में मां बाप ने खबरगिरी रखी होगी, डंडा लटका के रखा होगा जो हदीस में के डंडा लटका के रखो घर में ताकि बच्चे बच्ची को खौफ रहे बाप का, आप तो बाप को पता ही नहीं है, वो तो आता है थक के तो पड़ जाता है या तो जजील पे लग जाएगा या सिगरेट पे लग जाएगा या और कोई काम करेगा और थक के खा पी के सो जाएगा, सुबह उठ के फिर चल पड़ेगा या नौकरी मुलाजमत मजदूरी खेत दुकानदारी, बच्चों का कुछ पता ही नहीं, औलाद की कोई परवाह ही नहीं। भाइयों ऐसी आबादी है क्या करेंगे हम, अक्सरियत आबादी हमारी है क्या करेंगे, अक्सर ईमान तो है ही नहीं हमारे पास, गालिब ईमान तो है ही नहीं हमारे पास, कुरान तो पढ़ा ही नहीं हमने कभी, कुरान के करीब गए नहीं, जो रहबरी और रहनुमाई वाली किताब थी उसको हमने कभी पढ़ा ही नहीं, उसको समझा ही नहीं कभी,
तो कैसे कुरान के बगैर हम कामयाब हो पाएंगे? कुरान के तर्जमे और तशरीहात, कुरान मुझे क्या कहता है, मेरी बेटी को क्या कहता है, मेरे मरने और जीने पर क्या कहता है, मेरी बेटी और बेटे की शादी पर क्या कहता है, मेरे आमदन और खर्च पर कुरान क्या चाहता है, कुछ बता जाता। इमाम साहब को भी नहीं पूछा, फिर किसको पूछना चाह रहे हैं? फिर जिस जो इमाम से नहीं पूछेगा तो शैतान उसको खुद बताता रहेगा, चल तेरा रास्ता इधर है, वो इसको और किसी पहाड़ पर चढ़ा देगा, उधर से गिरा देगा, पता उस वक्त चलेगा जब मस्जिद से ऐलान होगा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जनाजा इतने बजे, उस वक्त बहुत कुछ कोशिश करेगा, बहुत कुछ चाहेगा, उस वक्त औरतों को भी आना है, मर्दों को भी आना है। लिहाजा ये 50% बच्चियों की, औरतों की आबादी, इन तक दीन नहीं पहुंच रहा है, इन तक आवाज नहीं पहुंच रही है, इन तक अल्लाह का पैगाम नहीं पहुंच रहा है, इनको अपना निजाम नहीं बताया जा रहा है, और मर्दों की जिम्मेदारी नहीं, मर्द ने सब कुछ बता दिया इस औरत को, ये बेचारी सारे काम सोच करके सबके आंखों में सोती है, सुबह सबसे पहले उठती है, सबके लिए सब कुछ कर देती है, लेकिन इसका कोई नहीं बनता है, इस मां को कोई कुछ नहीं दे रहा है, बेटे भी इसको सबक नहीं सिखाते हैं, बेटे भी इसको सबक नहीं बताते कि तेरा सबक ये नहीं था, घर के काम करने, खाना बनाना, घर को सफाई करना और ये सब नहीं था, असल तो दीन था, अल्लाह का कलाम था, अल्लाह का कुरान था, दुआएं थी, इबादतें थी, रातों को उठना था सारे घर को। हम तो दिन भर इतने थके होते हैं, बेहोश पड़ जाते हैं, कुछ पता ही नहीं, ये सुबह 7-8 बजे के मुसलमान उठता है, आप कहीं भी जाइए मुसलमान बस्तियों में, आपको सुबह 7-8 बजे बाद ही उठेंगे, उसके बाद फिर मुंह धुले पेड़ कांदरू के पास जाएंगे और वहां से मकरू रोटियां उठा के घर में खिलाएंगे, जो मैदे के लिए भी नुकसान दे, मैदे हमारे खत्म हो गए, डॉक्टर आबाद हो गए, एक से अस्पताल बन रहा है प्राइवेट, एक से क्लिनिक बन रही है, डॉक्टर आबाद हो रहे हैं, दवाइयां खूब बिक रही हैं, और एलोपैथिक वो दवाइयां के जिसका साइड इफेक्ट ही है, इलाज नहीं है, वो दबा के रखता है बीमारी को, जिसका कोई इलाज नहीं है, और डॉक्टर और दवाइयों की कंपनी आबाद हो रही है, कैंसर उभर रहा है रोजाना, और हार्ट पेशेंट, शुगर पेशेंट, अस्थमा, पैरालिसिस आम है, और जिसका कोई इलाज ही नहीं, दवाइयां खिला रहे हैं इतना जैसे बकरियां घास खा रही है, उससे ज्यादा डॉक्टर हमें दवाइयां खिला रहे हैं, और हमारा इलाज ही नहीं हो पा रहा है। एलोपैथिक में इलाज नहीं था, यूनानी में इलाज था, होम्योपैथिक में इलाज था, लेकिन उस पर हमारा यकीन ही नहीं है, डॉक्टरों ने उससे नफरत करा दी है कि उसमें कुछ नहीं होगा, इसमें होगा, तो हम इतने गाफिल और जाहिल हो चुके हैं कि आंखें खुल नहीं रही है, दिमाग काम ही नहीं कर रहे हैं, लगा रहे पैसा, दुकानें बढ़ रही हैं, 20-20 लाख की गांव के पहाड़ में दुकान बना रहा है, जिसको 50 साल में 500 रुपया किराया रख के भी नहीं मिलेगा, वापस लगा रहा है पैसा, कुछ नहीं है हमारे पास। खुदा के वास्ते आप खुशकिस्मत वाले हैं, आप 150-200 बच्चियों को अगर बचा लेंगे, इंशाल्लाह ये हजारों लाखों आने वाली नस्लों की हिदायत की, मगफिरत की, निजात की, एक सही रास्ते पर लाने की एक सिविलाइज्ड माशरा तैयार होगा, एक महजब माशरा तैयार होगा, ना हमें खाने का पता, ना सोने का पता, ना जागने का पता, खाने पे हम ऐसे पड़ जाते हैं बात के पीछे कि जैसे कोई छीन के हमसे ले लेगा, इतना बड़ा बड़ा लुकमा मुंह में डाल रहे हैं, इधर हाथों के बाहर भरा पड़ा है जैसे कबड्डी खेल रहे हैं प्लेट में, और उसको डाल रहे भर भर के मुंह, ऊपर से पूरा ठंडा गिलास पानी डाल रहे हैं, जो बीमारियां बीमारियां करेगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया, छोटा सा लुकमा लो, 3 उंगलियों से लो, उसको खूब चबाओ, पानी या तो शुरू में पियो, या बीच में थोड़ा सा पियो, या आखिर में पियो, लेकिन खाने के फौरन बाद पानी मत पियो, और पानी भी 3 घोंट में पियो, और पानी थोड़ा सा लेकर खाने से ज्यादा उसको चबा कर फिर निकलो अंदर, एक अल्लाह का बनाया हुआ सिस्टम है अंदर, इसको डंडर डंडर ऐसे क्यों डाल रहे पानी, एक सिस्टम अल्लाह का बनाया है, पानी को भी खाने से ज्यादा थोड़ा सा ले लो, उसके चबा के आहिस्ता आहिस्ता आराम से हलक से नीचे उतारो, तब जाके ये बच पाएगा। ये तो डॉक्टर को भी पता नहीं, जिस डॉक्टर के पास हम इलाज करने जा रहे हैं उसको भी पता नहीं, वो खुद भी मार रहा है, वो मना करता है ये प्रेस वो प्रेस, वो खुद भी वही खा रहा है, और उसके बाद अल्लाह की जो दीवी नेमतें हैं उनकी बहुत नाकदरी हम कर रहे हैं। हम चूंकि मदरसों की जिंदगियों में जिंदगियां गुजार गए,
इतना समझा समझा के भी थक रहे, लेकिन ऐसा लगता है कि घरों में कुछ है ही नहीं, बच्चों पर कभी तरबियत ही नहीं हुई है। इनको झाड़ू मारना भी इस दौर में नहीं सिखाया जा रहा घरों में, इतनी मोहब्बत है वालदेन की इन बच्चियों के लिए, इनको झाड़ू मारने का पता भी नहीं। आज मदरसों में गांव की गरीबों की बच्चियां आके ज्यादा मजबूर हो रही है, ज्यादा तबाह बर्बाद हो रही है, माफ कीजिए। गरीबों की बच्चे गुर्बत के नाम से मदरसों में डाल रहे और वो ज्यादा तबाह हो रही है, वो कुछ करने को तैयार ही नहीं। और अच्छे अच्छे घरों की बच्चियां जो मदरसों में आती हैं, वो पूरा निजाम समझ के मजदूर से ज्यादा वो काम करती हैं, जो पूरा पैसा भी अदा करते हैं, उनके वालदेन इदारे को तावन भी करते हैं और डर डर के आते हैं, फोन भी नहीं करते, मुलाकातें भी नहीं करते। वो बच्चियां झाड़ू मारती, सफाई भी करती, हर काम में पेश पेश है, और वो एक्सरसाइज भी करती, वॉक भी करती और खेलती भी है हर काम में। गांव की बच्चियां जाके पढ़ी है जैसे पता नहीं किस जंगल से उठा के लाया है, किस मुसीबत में डाल के रखा है। उनको ना पीछे कुछ पता, ना आगे का कुछ पता, ना माँ बाप ने तरबियत दी, कुछ पता था। जिसको कहते हैं डंगर के डंगर भी कुछ पता था। ये हम तजुर्बे की बात कर रहे हैं क्योंकि हम गुजर रहे इस चीज से। कूड़ा पड़ा रह जाएगा कुछ पता नहीं, गंदगी पड़ी रह जाएगी कुछ पता नहीं, जो चीज जहां पड़ी छोड़ दी। आपके दिए हुए कपड़े पड़े होंगे, कोई दीवारों पर, कोई बाथरूम में लटका है, सलवार वहां है, कुर्ता वहां है, दुपट्टा वहां है, एक जूता उधर है, एक चप्पल उधर है, छुट्टी का ऐलान हुआ, दीवारों के ऊपर से भाग जाएंगे, सब छोड़ जाएंगे। क्या सिखा रहे हैं बच्चों, क्या तरबियत दे रही है माँ और बाप घरों का, ये काम इसी से रियासत आबाद होगी हमारी, ये तरक्की है। बहुत दुख की बात है। और फिर वो तबका जिसको आना था देव की तरफ, वो तो इसको साया नहीं पड़ने दे रहा इस बच्चे के, मस्जिदों का, मदरसों का, दीन का, कुरान का, नबी की तालीमात का, साहबा और साहबियात की तालीमात का, वो तो तरक्की कराना चाह रहे हैं, ऊपर जाना चाह रहे हैं, उनको डॉक्टर बना रहे, इंजीनियर बना रहे, प्रोफेसर बना रहे, मुलाजिम लगना है, किसी तरह से मुलाजिम, चाहे चपरासी लगना है। मदरसों में पता है कि यहां तो चपरासी नहीं लगेंगे, इसलिए इसकी कोई अजमत ही नहीं है। ऐसा नहीं है भाई, मदरसों में अगर सही तरह से पढ़ जाए तो चीफ मिनिस्टर भी उसके हमारे जूते के नीचे, चीफ जस्टिस हमारे जूते के नीचे। अगर सही कोई मदरसे से पढ़ जाए, कोई हाफिज और आलिम बन जाए, कोई बच्चा और बच्ची, ये सारी दुनिया उसके पैरों तले। क्या हैसियत है चीफ मिनिस्टर की, क्या हैसियत है, क्या हैसियत आज के डीसी और एस एस पी की, क्या हैसियत है एसडीएम तहसीलदार की, क्या हैसियत है वीडियो की आज, और इन्हें हालत क्या करके रखी है रियासत, हर जिले की, हर तहसील की, हर ब्लॉक की, हर पंचायत की हालत क्या है। अल्लाह की नेमतें हमसे छीन रही है, उसकी कदर नहीं हो पा रही है। आप पानी को लीजिए, मामूली पाउंड पानी, इतना पानी हमारे पास है लेकिन कदर हमारे पास नहीं। और ये नेचर चश्मे का पानी है, कोई कदर नहीं हमारे बह रहा है। एक साइंस पढ़ने वाला भी सुबह 7-8 बजे उठता है और वॉश बेसिन को ऑन करता है, पानी बह रहा होता है, नल खुला है और ब्रश कर रहा है, मिसवाक कर रहा है, सो रहा है, ऊँघ रहा है और पानी जाया हो रहा है। अगर वो साइंस पढ़ा होता तो उसको इस पानी के कतरे की कदर कीमत का एहसास होता कि कितना अल्लाह की नेमत है, इसको जाया क्यों कर दो। अल्लाह के नबी ने भी मना फरमाया कि उतना ही पानी इस्तेमाल करो जितना तुम्हारी जरूरत है। ये बहते दरिया और समंदर जो है, ये कृष्ण गंगा जो ऐसे ही बह रही है, ना जाने किसके लिए अल्लाह इसको बह रहा है, बेजुबान जानवर उनके लिए खुदा इसको बह रहा है और हम इसकी नाकदरी कर रहे हैं। बिजली की हमारियां कोई कदर नहीं, जाइए जिस चारदीवारी के बड़े से बड़े मकान को भी देखिए, चारों तरफ लाइटें ऑन है, दिन में भी आंखें काम ही नहीं कर रही कि ऑन किस वक्त करना है, ऑफ किस वक्त करना है, स्विच का फंक्शन क्या है, हमें कुछ पता ही नहीं। तो जहां अकल नहीं है, इतना काम नहीं कर रही, स्विच को ऑन ऑफ नहीं जानती है, पानी वेस्ट हो रहा है, महलों गलियों में नल आम है, बह रहे हैं, कोई बंद करने वाला नहीं है, तो फिर हम कितनी तरक्की कर पाएंगे। खुदा हमसे नेमतें छीन रहा है, खुदा अल्लाह नाराज हमसे हो रहा है। तो इदारे में पढ़ने वाले बच्चे बच्चियां वालदेन, वो अपने जिम्मे अपने घरों में भी तरबियत कीजिए बच्चियों को, और तरबियत करके एक संजीदा उम्र मैट्रिक टीडीसी के बाद उनको इदारों में भेजिए, हिंस कराना है तो 4th-5th से भेज दीजिए, और देखिए क्या प्यारी जुबान, कितना अच्छा कुरान ये पढ़ेंगे, सोच नहीं सकते। हालांकि वादी में अब ऐसे स्कूल भी शुरू हो चुके हैं जो इंग्लिश मीडियम के साथ साथ कुरान पढ़ा रहे हैं, इस्लामिया दीनियात पढ़ा रहे हैं, वो स्कूल भी टॉप कर रहे हैं, माशाल्लाह उनके कुरान का मुकाबला मदरसा मुश्किल से कर पा रहा है, इतना अच्छा कुरान पढ़ाया जा रहा है।
इसलिए आप अपने बच्चे और बच्चियों की तरबियत सही करें, इदारे का ख्याल रखें, इनको मायूस ना करें, इनको परेशान ना करें, इनका भरपूर ताउन करें। नमाज का वक्त हो रहा है, वरना अभी जी चाह रहा था 2-3 घंटे और बात करें असर तक, लेकिन वक्त नहीं है। अल्लाह ताला मौका दे, फिर से कभी मिलेंगे। आज हमारे मदरसे ने, उलमा किराम ने, जिम्मेदारों ने जो एक मजलिस रखी है, बस इसको बहुत काफी समझें। जो कहा गया, सुना गया, उसमें हम अमल करें, इदारों के निजाम को समझें और दूर से पहले पहचाने इदारों का काम और निजाम क्या होता है, फिर अपने बच्चे हवाले करें। बच्चों को दीजिए अल्लाह के नाम पर, पढ़ने दीजिए, देखिए इंशाल्लाह कल आंख जब हमारी बंद हो जाएगी, कल हमें पता चलेगा हमारी बच्चों ने ये हमारे लिए कैसी जखीरा आखिरत बन गई। इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ है, अल्लाह ताला इस पूरे जिले की अल्लाह हिफाजत फरमाए, घर घर की अल्लाह हिफाजत फरमाए, इस वादी की हिफाजत फरमाए, अल्लाह रियासत की हिफाजत फरमाए, मुल्क और आलम की हिफाजत फरमाए, पूरे आलम इंसानियत की हिफाजत फरमाए। अल्लाह हम सबको कबूल फरमाए।